हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ डॉग की एक नई बीमारी जो कि पेट में पानी बनने के कारण हो रही है। कोई सोचता है कि डॉग को कब्जी हो गई है, कोई सोचता है डॉग खाना नहीं खा रहा, किसी का डॉग पीना छोड़ रहा है, कोई खाता नहीं, कुछ नहीं कर रहा। तो ये सब कुछ किस वजह से हो रहा है तो आपको मैं बताने जा रहा हूँ। देखो, ये सब कुछ पेट में पानी बनने के कारण हो रहा है सब कुछ। तो इसको इलाज क्या है और इसके क्या करने से ये शुरू हो रही है बीमारी। तो ज़्यादा तो फीड देने से, और ये देखो दोस्तों, ऐसे करके डॉक्टर पानी निकाल रहे हैं इसकी, और ये पानी ये यहाँ से निकल रहा है। ठीक है दोस्तों, और ये एक बार फिर देख लो। ये पानी 4-5 लीटर था इस डॉग के अंदर, और ये दोस्तों कई दिन से बिगड़ था इसका। तो देखते हैं ना, बहुत पानी निकाला डॉक्टर को बताने जा रहा हूँ। इस पोजीशन में डॉग के 70% बचने के चांस होते हैं, पर आप अपने डॉग को ज़्यादा ही प्रेम करते होंगे और प्यार करते होंगे। इसके लिए बचाने के लिए आप अपने डॉग को कम से कम पानी पिलाएं, 2 गिलास दिन में, और कम से कम ही उसको खाना दें, कोई बिस्कुट दें, या अगर आप चाहते हो तो अपने डॉग को एक अंडा और या थोड़ा सा चिकन रोज़ डेली करें, और आपका डॉग बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा थोड़े से ही समय से।